हेलो दोस्तों, हम बात करते हैं ब्रोक्सिल एसएफ सिरप के बारे में। यह टर्बुटालिन सल्फेट, एम्ब्रोक्सिल हाइड्रोक्लोराइड, गुआफेंसिन एंड मेंथोल सिरप होती है, जो कि एक शुगर फ्री सिरप है। यह बलगम वाली खांसी और सूखी खांसी दोनों के लिए बेहद ही उपयोगी सिरप है। यह ऑस्ट्रोलेप्स कंपनी की आती है। यह सूखी खांसी के लिए आप नॉर्मली 1-1 चम्मच ले सकते हैं, और बलगम वाली खांसी के लिए आप गुनगुने पानी में 1-1 चम्मच सुबह शाम ले सकते हैं। यह बड़ों के लिए और बच्चों के लिए बेहद ही उपयोगी सिरप है। ये बच्चों को आधा चम्मच और बड़ों को 1-1 चम्मच दिन में 3 बार और दिन में 2 बार भी दे सकते हैं।